أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية وطعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون اے ایمان والو تم پر روزے رکھنا فرض کیا گیا ہے جس طرح تم سے پہلے لوگوں پر فرض کیے گئے تھے تاکہ تم تقوی اختیار کرو گنتی کے چند ہی دن ہیں لیکن تم میں سے جو شخص بیمار ہو یا سفر میں ہو تو وہ اور دنوں میں گنتی کو پورا کر لے اور اس کی طاقت رکھنے والے فدیہ میں ایک مسکین کو کھانا کھلا دیں پھر جو شخص نیکی میں سبقت کرے وہ اسی کے لیے بہتر ہے لیکن تمہارے حق میں بہت بہتر کام روزے رکھنا ہی ہے اگر تم باعلم ہو ماہ رمضان وہ ہے جس میں قرآن اتارا گیا جو لوگوں کو ہدایت کرنے والا ہے اور جس میں ہدایت کی اور حق و باطل کی تمیز کی نشانیاں ہیں تم میں سے جو شخص اس مہینے کو پائے اسے روزہ رکھنا چاہیے ہاں جو بیمار ہو یا مسافر ہو اسے دوسرے دنوں میں یہ گنتی پوری کرنی چاہیے اللہ تعالیٰ کا ارادہ تمہارے ساتھ آسانی کا ہے سختی کا نہیں وہ چاہتا ہے کہ تم گنتی پوری کر لو اور اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی ہدایت پر اس کی بڑائیاں بیان کرو اور اس کا شکر کرو سورہ بقرہ آیت نمبر 183 سے آیت نمبر 185 محترم سامعین عزیز ماں اور بہنوں اس سے قبل جو تذکرہ آپ لوگوں کے سامنے آیا وہ قصاص سے متعلق تھا یعنی جرائم کے خاتمے سے متعلق شریعت نے جو احکامات دیے یہ تو ظاہری اعتبار سے ہے یعنی جس سے سماج اور معاشرے کو ظاہری طور پر نقصان پہنچتا ہے کسی کا قتل کیا گیا چوری کی گئی یا اس طرح کے جرائم اب یہاں ان چیزوں سے متعلق احکامات بیان کیے جا رہے ہیں جس سے ہمیں اپنے نفس کو جرم کے تعلق سے روکنا ہے شریعت ایسے احکامات دیتی ہے کہ ایک انسان بہترین انسان بن جائے صرف جرائم کے تعلق سے سزا کا نفاذ یہ انسانوں کے لیے اتنا کارگر نہیں ہے جب تک کہ انسان کے اپنے اندر ایسی ایبلٹی ایسی صلاحیتیں پیدا نہ ہو جائے کہ وہ خود جرائم سے متعلق ڈرنے لگے اور اس کے بارے میں فکر مند ہو اور اس سے دور رہے اور اس کے لیے سب سے بہترین طریقہ روزہ ہے روزے کی اصل حقیقت یہی ہے کہ بندے کے ذہن و دماغ کے اندر گناہ سے ڈرنے کا مادہ پیدا کیا جائے کہ انسان چاہے لوگوں کی نظروں میں ہو نہ ہو وہ گناہ کے تعلق سے ڈرے اس کے دل میں خوف ہو یہ اصل مادہ ہے روزے کا اب قرآن مجید نے روزے کے تعلق سے ارشاد فرمایا کہ کتب علیکم الصیام قرآن مجید نے اس ایک آیت کے اندر چار اہم باتوں کا تذکرہ کیا پہلے کہا یا ایھا الذین آمنو اے ایمان والو اس کے بعد کہا کتب علیکم الصیام روزے تم پر فرض کیے گئے تیسری بات بیان کی کما کتب علی الذین من قبلکم جیسے تم سے پہلے کے لوگوں پر فرض کیے گئے تھے اور چوتھی بات لعلکم تتقون تاکہ تم متقی بن جاؤ یہ قرآن مجید کی جامعیت ہے ایک آیت میں چار اہم باتوں کا تذکرہ ہے پہلی بات قرآن نے بیان کی ایمان والو اب قرآن کہیں خطاب کرتا ہے یا ایوہ الناس
اے لوگو یعنی اب اس میں دنیا کے تمام انسان آ جاتے ہیں، کیا مسلمان کیا گئے مسلم سب آ گئے، لیکن قرآن جب یہ کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، اب صرف اس میں وہی مخاطب ہوں گے جن کے پاس ایمان ہے، توحید ہے، جو اللہ کی عبادت کرنے والے ہیں۔ تو یہاں ایمان کا تذکرہ اس لیے کیا گیا کہ ساری عبادتوں کی بنیاد ایمان پر ہے۔ اگر ایمان آپ کا صحیح نہیں ہے، یعنی آپ کا عقیدہ صحیح نہیں ہے، تو آپ کا کوئی عمل اللہ کا قبول ہونے والا نہیں۔ یہ بنیاد ہے عقیدہ۔ قرآن جب کہتا ہے ایمان والو، تو وہاں ایمان والوں کا مطلب یعنی جن کا عقیدہ صحیح ہے، جو اللہ کے بارے میں ویسا ہی ایمان و یقین رکھتے جیسا کہ رکھنا چاہیے، ان کے عقیدے میں اور ان کے منہج میں کوئی خرابی نہیں۔ قرآن نے کتنا واضح کہا سورہ انعام میں، الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم، جو ایمان لائے اور اپنے ایمان میں ظلم کی ملاوٹ نہیں کی۔ یعنی اللہ کو ایمان پیور چاہیے۔ قرآن ایک جگہ کے پر جیسا کے پیچھے گزرا، یہی سورہ بقرہ کے اندر دوسرے پارے کی ابتدا میں، اللہ نے نماز کو ہی ایمان سے تعبیر کیا، کہا وما کان اللہ لیضیع ایمانکم، اللہ تمہارے ایمان کو ضائع کر کے کیا کرے گا۔ یہاں ایمان سے مراد مفسرین بیان کرتے ہیں نماز ہے، یعنی ایمان یہ آئین نماز ہے۔ اتنی اہم بات قرآن مجید نے یہاں پر بیان کی ہے۔ تو ایمان دراصل عقیدے کا نام ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے پر جیسا یقین جیسا توکل کرنا چاہیے اس کا نام ہے۔ تو اللہ جب یہ کہتا ہے اے ایمان والو، اس کا مطلب جن کا ایمان عقیدہ صحیح ہے۔ اگر ایمان صحیح نہیں، عقیدہ صحیح نہیں، کوئی عمل اللہ کے قبول نہیں ہوگا۔ قرآن آ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی رمضان المبارک کے روزوں کے تعلق سے کیا ارشاد فرمایا، من صام رمضان ایمانا واحتسابا، جو رمضان المبارک کے روزے ایمان یعنی اپنے عقیدے کے صحیح کر کے اور احتساب یعنی نیکی کی امید خالص اللہ کی رضا کے لیے، یعنی اپنا عقیدہ اور نیت دونوں صحیح کر لے، تو اس کا نتیجہ کیا ہوگا، غفر له ما تقدم من ذنبه، اس کے پچھلے گناہوں کو بخش دیا جائے گا۔ ہر جگہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی بات بیان فرمائی، چاہے وہ لیلۃ القدر کا قیام ہو یا تو پھر رمضان المبارک کے اندر تراویح ہو، ہر جگہ ایمان اور احتساب کا تذکرہ کیا ہے۔ تو یہاں قرآن مجید بیان کر رہا ہے ایمان والو، یعنی اپنے عقیدے کے پر توجہ دو، اگر عقیدہ صحیح نہیں ہوگا کوئی عمل اللہ کیا قبول نہیں ہوگا۔ اتنی اہم عبادت روزے کی، جو کہ 13 گھنٹہ 14 گھنٹہ 15 گھنٹوں کے پر 16 گھنٹوں کے پر مشتمل ہوتی ہے، یہ عبادت رائے گاہ ہو جائے گی۔ تو عبادت کرنے سے پہلے بنیاد صحیح کرو۔ اب یہاں اگر ایک شخص بہت عالیشان محل تعمیر کرنا چاہتا ہے لیکن اس کی بنیاد ہی نہیں ہے، وہ ریت کے ٹیلے کے پر ایک عالیشان محل تعمیر کرتا ہے، نتیجہ کیا ہوگا، تھوڑے سے دنوں کے اندر ہی پورا محل ڈھہ جائے گا، اس لیے کہ بنیاد صحیح نہیں ہے۔ اور اگر بنیاد مضبوط ہو، اس کے پر انسان ایک جھوپڑی بھی بنائے گا تو وہ اپنی جگہ ٹکی رہے گی، اس لیے کہ بنیاد مضبوط ہے۔ تو یہ بنیاد عقیدہ ہے، اسی کے پر سارے اعمال کا دار و مدار ہے۔ قرآن نے کتنا اہم مسئلہ بیان کیا، 18 انبیاء کرام کا تذکرہ کرنے کے بعد کیا کہتا ہے، ولو اشرکوا لحبط عنہم ما کانوا یعملون، اگر بالفرض یہ 18 انبیاء کرام، جس میں ابراہیم خلیل اللہ بھی ہیں، جس میں حضرت موسیٰ ہیں، حضرت عیسیٰ ہیں، حضرت یحییٰ ہیں، حضرت زکریہ ہیں، 18 انبیاء کرام، اس کے بعد قرآن کہتا ہے کہ ولو اشرکوا، اگر بالفرض انہوں نے بھی شرک کیا، لحبط عنہم ما کانوا یعملون، تو ان کے سارے اعمال ضائع ہو جائیں گے۔ تو ہم جیسے عام انسانوں کی بساط کہہ رہ جاتی ہے کہ اگر ہمارا ایمان ہمارا عقیدہ صحیح نہ ہو تو اللہ تبارک و تعالی یہاں کے ہمارے اعمال قبول ہوں گے، جب نبیوں کے اعمال ضائع کر دیے جائیں گے تو عام انسانوں کی بساط کیا رہ جاتی ہے۔ یہ شرک کی خطرناکی بتائی جا رہی ہے، اللہ کے ساتھ بے وفائی شرک ہے، یعنی مشرک بے وفا ہوتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ قرآن مجید نے زانیہ اور مشرکہ کو ایک ہی جگہ پر بیان کیا، اس لیے کہ زانیہ اپنا صحیح مقام چھوڑتی ہے اور وہی کام مشرکہ بھی کرتی ہے، اللہ کا در چھوڑتی ہے جو صحیح اور اس کا جائز مقام ہے۔ تو یہ اصل میں اللہ کے بے وفا ہیں،
गद्दार लोग हैं, हकीकी गद्दार मुशरिक होते हैं जो अल्लाह के दर को छोड़ते हैं। अभी बारिश हो नहीं रही है, खातिर खा यहाँ तो हम यहाँ यौला के अतराफ में अल्हम्दुलिल्लाह अभी बारिश के आसार अच्छे नज़र आ रहे हैं। अल्लाह तबारक व तआला बारिश से नवाजे, ऐसी बारिश जो नफा बख्श हो, फ़ायदेमंद हो, हर किस्म के नुकसान को ख़त्म कर देने वाली हो। अभी मालेगांव की एक बात हैरत होती है, अफसोस होता है। ये मसला क्या है? मसला ये है कि ख़वातीन तक या आम लोगों तक सही दीन इस्लाम नहीं पहुंचा, उसका नतीजा है एक शख्स के कारखाने के करीब कुछ ख़वातीन थीं, वो जा रही थीं। उसने पूछा, क्या बात है, आप लोग कहाँ जा रहे हैं? वो कहने लगी कि हम अजमेर जा रहे हैं, वहाँ दरगाह के पर जाने के बाद दुआ मांगे के ताकि बारिश नाजिल हो। मैंने इसकी मिसाल देते हुए कहा था कि ये तो ऐसे ही है जैसा कि कोई शख्स हो गटर के पानी से गुस्ल कर रहा है, तो क्या उसकी गंदगी जाएगी? वो तो और गंदा हो जाएगा। दरगाह के पर जाकर गैरुल्लाह से यानि शिर्क करते हुए लोग कह रहे कि दुआ मांगे कि अल्लाह हमको बारिश देगा, नाउज़ बिल्ला। ये कितना बड़ा अलमिया है मुसलमान औरतों का। अगर ये ख़वातीन इस्लाम इसी तरह खुतबात जुमा, दरस कुरान और देगर प्रोग्रामों से दूर रहेंगी, यही नतीजा होगा। आसानी के साथ इन्हें गुमराह किया जा सकता है, शिर्क के अंदर मुबतला किया जा सकता है। यही वजह है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़वातीन को कभी भी दुरूद से और देगर खुतबात की जगह से महरूम नहीं किया। यही वजह है कि सहाबियात, उन लोगों के आमाल देखिए, उनके अकीदे के देखिए कितने शानदार थे, और उन्होंने तरबियत की, उनके नतीजे में उम्मत को इतने बेहतरीन मुहद्दिसीन मिले। ये कब? जब हमारी माँ और बहनों तक दीन इस्लाम की आवाज़ पहुँचेगी और वो इस तरह की मजालिस के अंदर शिरकत करेंगी। हमारे लिए बड़ी खुशी की बात है कि यहाँ अब ख़वातीन भी शिरकत करने लगी हैं। इंशाअल्लाह उसका फ़ायदा समाज और माशरे को यकीनन मिलने वाला है। अल्लाह की किताब जैसा कि आगे उसके ताल्लुक से आ भी रहा है, तो ये बुनियादी चीज़ जो कुरान मजीद ने बयान की, ईमान यानि अकीदे के पर तवज्जो सबसे ज़्यादा होनी चाहिए। जो कुछ है हमारा, बल्कि सब कुछ अल्लाह ही है। जो भी मांगना है अल्लाह ही से मांगो। कोई दरगाह वाला, कोई बाबा, जिंदा हो मुर्दा हो, कुछ नहीं दे सकता। सूरह अंबिया के अंदर अल्लाह ने अंबिया किराम के वाकयात बयान किए। हज़रत ज़करिया को औलाद नहीं हो रही थी, किससे मांगा? अल्लाह से मांगा। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को औलाद नहीं भी, किससे मांगा? रब्बी हबली मिन सालिहीन, मेरे परदिगार मुझे नेक औलाद अता फरमा। अल्लाह से मांगा। हर नबी अल्लाह से मांग रहे हैं। जो दुनिया में सबसे बेहतरीन जमात होते हैं, कोई कितना भी बड़ा वली हो, बुजुर्ग हो, कुछ भी हो, नबियों की बात छोड़िए, सहाबा के खाके पातक नहीं पहुंच सकता है जो मकाम असाबे किराम को मिला है, चे जाए कि अंबिया तक पहुंचे। जब नबियों का मकाम इतना ऊंचा, उसके बाद भी वो अल्लाह ही से मांग रहे हैं, इसका मतलब क्या है? सब अल्लाह के मोहताज हैं। कोई इतने बड़े मकाम तक पहुंचने के बाद, मकाम नबूवत, मकाम रिसालत तक पहुंचने के बाद, ऐसा नहीं होता है कि वो गंज बख्श बन जाए, वो दाता बन जाए, वो दस्तगीर बन जाए। नहीं, वो सब अल्लाह ही के मोहताज होते हैं, सब अल्लाह ही से मांगते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी जितनी मुसीबत और परेशानियां, तकालीफ का सामना होता, किससे मांगा करते थे? अल्लाह से मांगते। जब भी कोई मामला पेश आता, आपको कोई तकलीफ पेश आती या दुश्मनों का खौफ होता, फौरी तौर के पर मस्जिद के अंदर आते, दो रकात नमाज अदा करते, अल्लाह से दुआएं मांगते। ये क्या बताता है? यानी अंबिया भी अल्लाह के मोहताज हैं। तो ये कब्रों वाले कैसे लोगों के मुश्किल कुशा बन गए, हाजत रवा बन गए, और उनकी मुश्किल कुशाई करने वाले, दस्तगीरी करने वाले बन गए? ईमान के पर खुसूसी तवज्जो होना चाहिए, अकीदे के पर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 13 साल तक मक्का में इसी बुनियाद के पर मेहनत करते रहे, अकीदे तौहीद के पर। ये सही हो जाएगा, सब सही हो जाएगा, और अगर ये सही नहीं है तो बाकी सब बेमाना है, बेहैसियत है। तो कुरान ने कहा, या अय्युहल्लज़ीना आमनु, ईमान वालो, उसके बाद क्या कह रहा है? कुतिबा अलैकुमुस्सियाम, तुम पर रोजे फर्ज किए गए। इसका मतलब रोज़े के लिए ईमान होना ज़रूरी है। और अगर एक गैर मुस्लिम रोज़ा रखता है, ठीक है रोज़ा रखे, उसे जो जिस्मानी फ़ायदा होना चाहिए फ़ायदा हासिल होगा, लेकिन ईमानी फ़ायदा ईमान की बुनियाद पर हासिल होगा, उसके बगैर नहीं होगा।
उसे अपने ईमान अपने अकीदे को सही करना होगा, उसके बाद ये फ़वायदे हासिल होंगे। हमारे यहाँ देखते हैं कि बहुत सारे गैर मुस्लिम भी रोज़ा रखते हैं, मुसलमानों की देखी देखा, और उन लोगों के यहाँ पर भी इबादत के नाम के पर उपवास है, लेकिन बहुत सारी चीज़ें उसके बावजूद उन लोगों के यहाँ चलती रहती है रोज़े की हालत में। हकीकी रोज़ा जो मुसलमान ही रखता है, और ये रोज़ा कौन सा है? ये नहीं है कि आप सिर्फ खाने पीने से रुक जाएं, बल्कि हकीकी रोज़ा वो है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, गुनाहों से रुकना, अपने नफ्स को कंट्रोल करना, ये है हकीकी रोज़ा। तो ये सियाम अरबी ज़बान में किसको कहते हैं? सौम का मतलब होता है रुक जाना। किससे रुक जाना? अपने आप को गुनाहों से रोक लेना, अल्लाह की नाफरमानी से रोक लेना। क़ुरान कितनी प्यारी बात कह रहा है, यहाँ एक अहम नुक्ता याद रखिएगा, अल्लाह ने हमें हलाल चीज़ों से रुकने का हुक्म दिया, हम छोड़ देते हैं खाना हलाल पीना हलाल, और औरतों से अपनी जिस्मानी ख्वाहिशात की तकमील करना हलाल, अल्लाह ने हुक्म दिया रुक गए। तो जब अल्लाह के हुक्मों के पर हम हलाल चीज़ों को छोड़ सकते हैं, तो हराम चीज़ें क्यों नहीं छोड़ सकते? ये एक बहुत अहम नुक्ता है जिस पर तवज्जो देना चाहिए। हमारे यहाँ अगर किसी शुगर पेशेंट को डॉक्टर मना कर देता है कि आपको आम नहीं खाना है, हलाल चीज़ है ना, आप वहाँ पर आनाकानी नहीं करते, नहीं इतना लजीज फल है मैं क्यों छोड़ दूँ। मिठाइयाँ खाने से मना कर देता है, तो वहाँ पर आप नहीं ये नहीं कहेंगे यार इतनी अच्छी अच्छी चीज़ें आप मुझे मना कर रहे हैं खाने से। तो अपने जिस्म की बका के लिए, सेहत को बाकी रखने के लिए हम शुगर की चीज़ों को खाना बंद कर देते हैं डॉक्टर के कहने की बुनियाद के पर, जबकि वो हलाल है। तो फिर अल्लाह तबारक व तआला वो चीज़ें जो हमें हर एतबार से नुकसान पहुँचाने वाली है, चाहे वो शराब नोशी हो, नशा आवर चीज़ें हो, शिर्क हो, बिदात हो, खुराफात हो, ये तो नुकसान पहुंचाने वाली ही हैं, तो हम उन चीज़ों से अपने आप को क्यों नहीं रोकते? हकीकत में रोज़ा यही है, अल्लाह की मना कर दी चीज़ों से रुक जाना। और अगर कोई उससे नहीं रुकता है तो वो सिर्फ खाना पीना छोड़कर बैठे हुए एक रस्म अदा कर रहा है, उसे रोज़े का कोई फ़ायदा नहीं मिलने वाला। तो रोज़े तुम पर फ़र्ज किए गए, ये दूसरी चीज़। उसके बाद कुरान मजीद एक तारीखी हवाला दे रहा है कि कमा कुतिबा अल्लज़ीन मिन क़ब्लिकुम, जैसा कि तुमसे पहले लोगों पर फ़र्ज किए गए थे। अब यहाँ ये बयान करना क्यों ज़रूरी था? तारीखी हवाला, यानि तमाम उम्मतों के अंदर अल्लाह ने रोज़े जैसी इबादत रखी है, ये क्यों बताना मकसूद था कि रोज़ा जो तुम लोगों पर फ़र्ज किया गया है, यकीनी बात है कि पूरा दिन भूखे रहना ये तो हमारे यहाँ है ना। जब कुरान मजीद नाजिल हुआ तो उस वक्त तो मदीना के लोग जहाँ रहा करते थे, उसके बारे में कभी आपने गौर किया? वो इंतहाई शदीद गर्मी के दिन होते थे, 58 डिग्री 60 डिग्री, और वो कोई मशीनी दौर नहीं था आज की तरह आसाइश वाला, बल्कि पानी निकालना है तो अपने हाथों से जाकर डोल खींच कर पानी निकालना है, और खेतों में मेहनत करना है, वो मशीनी दौर नहीं था, हर चीज़ के लिए आपको मेहनत करना है, और अगर आपको आटा चाहिए अपने हाथों से चक्की चलाना है, जगह जगह के पर जिस्मानी मेहनत। उसके बाद अगर कोई रोज़ा रख रहा है तो सोचिए कि वो रोज़ा कितना मुश्किल होगा, इंतहाई शदीद गर्मी के दिलों में मेहनत करते हुए और सारे काम काज करते हुए रोज़ा रखना आसान काम नहीं था। तो कुरान ने उसका हवाला देते हुए कहा कि अल्लाह तुम्हारे पर कोई मशक्क़त वाला काम नहीं डालना चाहता, तुमसे पहली उम्मतों के पर भी ये फ़र्ज़ किया गया था, लिहाजा जब वो रख सकते हैं तो तुम क्यों नहीं रख सकते? लिहाजा तुम भी रखो, कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम। अब कुरान मजीद रोज़े का मकसद बयान कर रहा है, रोज़े का मकसद क्या है? लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ। मुत्तकी कौन होता है? तकवा का मतलब होता है बचना। किससे बचना? गुनाहों से, अल्लाह की नाफरमानी से, रसूल की नाफरमानी से, शरीयत की मुखालफत से, ये बचना होता है। और सबसे बड़ा मुत्तकी कौन होता है? जो सबसे बड़े गुनाह से बचे। और सबसे बड़ा गुनाह क्या है? शिर्क है। यानी अगर कोई शिर्क से नहीं बचता है, इसका मतलब यह है कि वो सबसे बड़े गुनाह के अंदर मुलविस है, अब वो मुत्तकी है ही नहीं। और सबसे बड़ा मुत्तकी वो है जो शिर्क से बचा हुआ, और अगर वो शिर्क से नहीं बचता है तो हकीकत में वो मुत्तकी है ही नहीं। अब यहाँ तकवा के ताल्लुक से एक मिसाल मकसद दिया करता हूँ। अकली तौर के पर तकवा को समझने के लिए सबसे आसान
और सादी सी मिसाल है। हम गाड़ियां इस्तेमाल करते हैं, फोर व्हीलर है, टू व्हीलर है, इस्तेमाल करते हैं। गाड़ी को कंट्रोल करने के लिए ब्रेक होता है, ताकि जब हम रास्ता चल रहे हैं ब्रेकर आ जाए, या तो रास्ता ना हमवार हो तो गाड़ी को कंट्रोल कर सके, या अगर कोई सामने जानवर आ जाए, इंसान आ जाए, तो ब्रेक के पर आप पैर रख के गाड़ी को बचा सके। यानि उस गाड़ी की हिफाजत के लिए, तहफ़ के लिए, बचाने के लिए ब्रेक काम करता है। और अगर किसी गाड़ी का ब्रेक फेल हो जाए तो नतीजा क्या होता है आपके सामने है कि वो खुद गाड़ी वाला भी नुकसान उठाएगा, गाड़ी को भी नुकसान होगा, दूसरों को भी नुकसान होगा। यही मामला अगर तकवा इंसानी ज़िंदगी के अंदर ये ब्रेक का काम करता है, अगर इंसान की ज़िंदगी के अंदर तकवा का ब्रेक काम कर रहा है, तो समझ लीजिए अगर वो किसी जगह शिर्क बिदात खुराफात या गीबा चुगलखोरी जो आम गुनाह होते हैं इंसानों से मुतालिक, अगर वो करने जाएगा, तकवा का ब्रेक अगर काम कर रहा है, फौरी तौर के पर रुक जाएगा, नहीं ये काम मुझको नहीं करना है। यानी इसका मतलब ये कि ब्रेक काम कर रहा है, उसे गुनाह से रोक रहा है। लेकिन अगर ये ब्रेक फेल हो जाएगा, वो शिर्क करेगा, बिदात करेगा, खुराफात करेगा, चुगलियां करेगा, गीबतें करेगा, इजाम तराशियां करेगा, सब करेगा, इसलिए कि ब्रेक फेल हो चुका है। तो तकवा का ब्रेक हमें गुनाहों से बचाता है। तो ये इंतहाई अहम नुक्ता है। इसकी एक मिसाल बहुत प्यारी, हज़रत उबै बिन काब रज़ी अल्लाह तआला इनसे हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला ने तकवा से मुतालिक सवाल किया कि उबै क्या तुम जानते हो कि तकवा क्या है? तो हज़रत उबै बिन काब रज़ी अल्लाह तआला ने हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला से सवाल कर लिया, बताओ उमर क्या कभी तुम्हारा गुज़र एक ऐसे रास्ते से हुआ हो जिसके दोनों तरफ कांटेदार झाड़ियाँ हो और रास्ता तंग हो? तो कहा कि हाँ। हज़रत उबै बिन काब रज़ी अल्लाह तआला ने पूछा तुमने क्या किया उस राह से गुज़रते हुए? कहा कि मैंने अपने दामन को समेटा ताकि मेरे कपड़े उन झाड़ियों के अंदर जो के कांटेदार है उलझ ना पाए, अपने दामन को बचाते हुए वहाँ से निकल गया। कहीं रास्ता कुशादा मिला तेज़ी के साथ चला, और जहाँ रास्ते तंग थे वहाँ बहुत हिफाजत के साथ निकला। कहा कि यही तकवा है। इंसानी ज़िंदगी में हमारे दोनों तरफ जब हम चलना शुरू करते हैं तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें गुनाह की शक्ल में जो हमारे दामन को आलूदा करना चाहती हैं, हमारे दामन से उलझना चाहती हैं। हम कैसे अपने आप को बचाते हुए निकल जाएँ? हम ताजिर हैं, तिजारत करते वक्त तो खुद आप देखिएगा कि हमारे सामने ऐसे बहुत सारे मामले आते हैं जहाँ पर हम शरीयत के ख़िलाफ़ जा सकते हैं। और आज जिस तरह के कवानीन, जिस तरह के हालात बनाए जा रहे हैं, एक ताजिर के लिए, बड़े बड़े बिजनेसमैनों के लिए बड़ा मसला बनते जा रहा है। तो कैसे हम अपने आप को शरीयत के ताबे रखते हुए और इस तरह के गैर शरी उमूर से बचाते हुए निकल जाए, यही तकवा है। आप अगर घरेलू ज़िंदगी, समाजी ज़िंदगी गुजार रहे हैं तो वहाँ पर आपके सामने बहुत सारे मसाइल आएंगे कि आप किसी के ताल्लुक से अपने दामन को बचाते हुए, ज़बान को महफूज रखते हुए, किसी के बारे में कुछ ना कहते हुए, बहुत कुछ बर्दाश्त करते हुए, सब्र करते हुए, लोगों की बातों को सुनने के बाद भी जवाब ना देते हुए गुजर जाए, यही तकवा है। तो कुरान क्या बयान कर रहा है? लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ। अब सोचिए कि एक रोज़ेदार तन्हाई में होता है, एक हलाल चीज़ उसके सामने मौजूद होती है, नहीं इस्तेमाल करता है, वहाँ कौन सी चीज़ उसके ज़हन व दिमाग के पर हावी होती है? अल्लाह का खौफ, अल्लाह का तकवा, यही चीज़। और इसी सोच को, इसी ख्याल को कुरान मजीद तक रोज़े के ज़रिए ज़िंदा करना चाहता है, ज़िंदा व जावेद बना देना चाहता है, ताकि रमज़ानुल मुबारक के बाद भी ये जज्बा हमारे ज़हन व दिमाग के अंदर ज़िंदा रहे। अब कुरान मजीद इस ताल्लुक़ से आगे बयान कर रहा है कि अय्याम मादूदात, गिनती के चंद ही दिन है। और हकीकी बात यही है, रमज़ानुल मुबारक शुरू शुरू में हमें लगता है कि एक पहाड़ है जो हम चढ़ रहे हैं, लेकिन जैसे ही धीरे धीरे गिनते गिनते दिन ख़त्म होने लगते हैं, 15 रोज़ा, और उसके बाद लगता है कि बड़ी रफ्तार के साथ, और आखिरी अशरा तो देखते देखते गुजर जाता है, और जब वो पूरा रमज़ान आखिर मरहले में चंद रोज़े रह जाते हैं तो दिल महसूसने लगता है कि इतना अजीम महीना जिसकी हम खातिर खा इबादत के ज़रिए, तिलावत के ज़रिए, जिक्र अज़कार के ज़रिए हिफाजत नहीं कर पाए, वो हमारे दरमियान से गुज़र रहा है। बहुत सारे ऐसे होते हैं
जो इस रमज़ान मुबारक को थे, पता नहीं अगले रमज़ान तक हम जिंदा रह पाते हैं कि नहीं। हमारे दरमियान बहुत सारे ऐसे होंगे जो चले जाएंगे, जिनकी तकदीर लिखी होगी। हम वहाँ तक पहुँच पाते हैं कि नहीं, जो मिल गया है उसे गनीमत समझना चाहिए। तो ये अय्याम मादूदात गिने चुने गिनती के चंद दिन है, गिनते जाओ ख़त्म होते चले जाते हैं। यहाँ रोज़ों के ताल्लुक से इब्तदाई मरहला क्या था, ऑप्शन दिया गया था, इख्तियार, आपको रोज़ा रखना है रोज़ा रखिए, और अगर रोज़ा नहीं रख सकते तो एक रोज़े के बदले एक मिस्कीन को खाना खिलाना है। ये इख्तियारी मसला था शुरू में, लेकिन बाद में इस इख्तियार को ख़त्म कर दिया गया। कुरान क्या कहता है, जो तुम में मरीज़ हो या सफ़र में हो तो बाद में उसको पूरा करे, और जो लोग ताकत रखने के बावजूद रोज़ा नहीं रखना चाहते हैं तो उन लोगों के पर फ़िदयतुन तुआमु मिस्कीन, एक मिस्कीन का खाना खिलाना है। लेकिन ये हुक्म गैर मुस्ततील लोगों के पर बाकी है, यानि ऐसा मरीज़ जो कि मुस्तकिल बीमार रहता है। बहुत सारे पेशेंट ऐसे होते हैं जिनकी बीमारी दायमी होती है, शुगर पेशेंट बहुत सारे ऐसे हैं जिनकी शुगर बहुत ज़्यादा हाई होती है, अगर वो रोज़ा रखे तो उनके पास रोज़ा रखने की ताकत नहीं होती है, यानि वो दायमी हमेशा बीमार रहने वालों की तरह है। अब ये लोग क्या करेंगे, आगे भी इन लोगों को चांस नहीं है कि वो बेहतर हो जाए, सेहतयाब हो जाए, या और इस तरह की बहुत सारी बीमारियाँ, या कोई बूढ़ा शख्स है जो रोज़ा रख ही नहीं सकता, उसकी ताकत ही इतनी नहीं है। तो इन लोगों के ताल्लुक से यही हुक्म है कि वो एक रोज़े के बदले में एक मिस्कीन को खाना खिला दे, ये उनका फ़िदिया है एक मिस्कीन को। अब यह इख्तियार है, चाहे एक ही मिस्कीन को आप 30 रोज़े का फ़िदिया दे दें, या तो आप 30 मिस्कीनों को दे दें, ये इख्तियार दिया गया है। शरीयत ने सिर्फ इतना कहा कि एक रोज़े के बदले एक मिस्कीन को खाना खिलाना है, बस इतना। आप चाहे एक ही को खिलाओ, 10 को खिलाओ, लेकिन जितने रोज़े होते हैं उसके बदले में आपको उतना फ़िदिया देना होगा, ये काफ़ी हो जाएगा। फ़मन ततवा खैरन फ़हुआ खैरुल्ला, लेकिन कुरान मजीद ने इशारा कर दिया था कि जो नेकी की तरह सबकत करे ये उसके लिए बेहतर है, यानि रोज़ा रखना ये बेहतर है। गरचे तुम्हें इख्तियार दिया गया है कि ताकत के बावजूद रोज़ा ना रखो, तो एक रोज़े के बदले एक मिस्कीन को खाना खिला दो, ये काफ़ी है। इसीलिए कुरान ने कहा वह अंतसूम खैरुल्लकुम इन कुंतुम तालमून, और रोज़ा रखो ये तुम्हारे हक में बेहतर है अगर तुम जानते हो। अब रोज़े के साथ जुड़ा हुआ इंतहाई अहम मसला कुरान मजीद का है, यानि रमज़ान और कुरान का इंतहाई गहरा ताल्लुक है। आप दिन में रोज़ा रखिए, रात में कुरान मजीद की तिलावत सुनिए, यही दोनों तो असल में रमज़ान मुबारक की रूह है कि आप रोज़ा रखने के साथ साथ कुरान मजीद भी तिलावत कीजिए, उसे सुनिए, उसे क़यामुल लैल के अंदर तरावी के अंदर पढ़िए सुनिए। अब यहाँ एक अहम बात, कुरान को इसको जहाँ यहाँ लाकर जोड़ा गया शहर रमज़ान अल्लज़ी उंज़िला फ़ीहिल क़ुरआन, के रमज़ान वो महीना है जिसमें कुरान मजीद का नुज़ूल हुआ। ये तारीख़ी हैसियत बता दी गई कुरान मजीद की, कुरान कब नाजिल हुआ, रमज़ान मुबारक के महीने में। जो लोग कहते हैं कि शब बरात की जो रात है वो लैला मुबारक है, वो साबित ही नहीं है। कुरान तो यहाँ पर वाज़ेह तौर पर कह रहा है कि रमज़ान मुबारक में ही कुरान नाजिल हुआ। उसके बाद फिर ये कैसे आप जसारत करते हैं कि लैलतुल क़द्र जो कि रमज़ान मुबारक में है आप उसे शाबान को ले जाकर फिट करें। कितना वाज़ेह कुरान मजीद का स्टेटमेंट है, बयान है कि रमज़ान में कुरान नाजिल हुआ है और लैलतुल क़द्र रमज़ान मुबारक के अंदर है, बात ख़त्म हो जाती है। और उसे ज़बरदस्ती ले जाकर कहते हैं कि कुछ मुफस्सरीन कहते हैं, नहीं, जब कुरान का इतना वाज़ेह बयान आ चुका है तो फिर किसी मुफस्सिर की बात क्या माना रखती है, कोई माना नहीं रखती है, कोई हैसियत नहीं है। जब कुरान ने कह दिया कि कुरान रमज़ान में नाजिल हुआ है, ख़त्म हो गई बात। अब उसके बाद कुरान के नुज़ूल का मकसद क्या है, हुदल्लिन्नास, दुनिया के तमाम इंसानों की हिदायत के लिए है, सिर्फ मुसलमान नहीं। कुरान ने कहा कि लिन्नास, लोगों की हिदायत, यानि जितने भी इंसान हैं, क्या हिंदू, क्या सिख, क्या ईसाई, यहूदी, जैनी, जितने भी इंसान दुनिया के अंदर हैं, सब के लिए कुरान को हिदायत बनाकर नाजिल किया गया है। और ये जिम्मेदारी
मुसलमानों को दी गई है कि तुम इसे मानते हो, ये तुम्हारी जिम्मेदारी है। कुन तुम खैर उम्मा उखरिजत लिन्नास, दुनिया की सबसे बेहतरीन जमात तुम्हें बनाया गया है, बेहतरीन उम्मत। अब ये तुम्हारा काम है कि देगर लोगों तक अल्लाह का ये पैगाम पहुँचाओ। हम ये ना समझे कि अल्लाह की जन्नत बहुत छोटी सी है, अगर कोई गैर मुस्लिम मुसलमान हो जाएगा तो वो भी जन्नत में चला जाएगा तो जगह कम पड़ जाएगी। नहीं, ये तंग नजरी अपने ज़हन और दिमाग के अंदर मत रखिए, बल्कि कोशिश कीजिए अल्लाह के इस पैगाम को दूसरों तक पहुंचाने के लिए। जिस तरह हमारे यहाँ मुसलमानों के दरमियान दावत और तबलीग के लिए कोशिशें होती हैं, बहुत अच्छी बात है, इसी तरह गैर मुस्लिमों तक अल्लाह का पैगाम पहुंचाना है, इस्लाम की बातें पहुंचाना है, उनकी ज़बान में अच्छे दाइयों को रखिए, ये हमारी जिम्मेदारी है। तो ये हुदल लिन्नास है, वह बैनातिन मिनल हुदा। दूसरी चीज़, हिदायत बिल्कुल वाज़े। क़ुरान में जितने अहकामात हैं और उसकी तशरीह के तौर पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो अहादीस है बिल्कुल वाज़े, इसमें कोई खिफा कोई शुबा नहीं है। अहकामात के अंदर जिन चीज़ों को करने का हमें हुक्म दिया गया है, नमाज के सारे मसाइल हमारे सामने हैं और रमज़ानुल मुबारक के रोज़ों के, हज के, ज़कात के सारे मसाइल हमारे सामने, चाहे वो शादी ब्याह से हो, मीरास से मुतालिक, सारी बातें बिल्कुल वाज़े हैं। वल फुरकान, हक और बातिल के दरमियान फ़र्क करने वाला, क़ुरान को कसौटी बना दिया गया है, हक और बातिल के दरमियान तमीज़ करने वाली चीज़ है। अब आगे रमज़ान मुबारक के रोज़ों की फ़र्ज़ियत तमाम लोगों के पर हो गई, वो क़ुरान बयान कर रहा है। तमाम लोगों से मुराद वो मुसलमान जो आकिल हो, बागिल बालिग हो, मुकीम हो, ये है, यानि वो बालिग हो चुका हो, बुलुगत से पहले रोज़े फ़र्ज़ नहीं है, लेकिन उन लोगों को तरबियत के तौर के पर रोज़े रखवाना चाहिए बच्चों को, जैसा कि असहाबे किराम किया करते थे। अलावाज़ी जो आकिल हो, यानि जो दीवाना हो, पागल हो, अक्ल काम नहीं कर रही है, उसके पर रोज़े फ़र्ज़ नहीं है, इसलिए कि इबादत की बुनियाद नीयतों पर है। और जो पागल होता है वो नियत से फाकिद होता है, नियत का फुकदान पाया जाता है, वो नियत कैसे करेगा जब उसकी अक्ल काम नहीं कर रही है, तो नियत कैसे करेगा? तो जब नियत नहीं तो इबादत नहीं, अमल नहीं। तो ये सारी चीज़ें ज़रूरी है। और मुकीम यानि वो हालत सफ़र में ना हो, और सेहतमंद हो यानि बीमार ना हो, ये सारे शरायत के साथ एक शख्स के पर रोज़ा फ़र्ज़ होता है। कुरान ने कहा फमन शहीद मिनकुम मुशहरा, अब जो शख्स रमज़ानुल मुबारक का महीना पाले, फल यसुम, उसे रोज़ा रखना चाहिए, रोज़ा फ़र्ज हो गया है। हाँ, अगर कोई बीमार हो या तो सफ़र में हो तो वो उतने दिनों की इद्दत को बाद में पूरा करे, ये उसके लिए शरी तौर पर इख्तियार है। हाँ, अगर सफ़र की हालत में रोज़ा रखना हमारे लिए आसान हो, जैसा कि आज के जो सफ़र होते हैं, जो सहूलतें होती हैं, तो रोज़ा रखना अगर हमारे लिए मुमकिन हो, कोई तकलीफ़ की बात ना हो, तो ऐसी सूरत में रोज़ा रख लेना ही बेहतर है। युरीदुल्लाहु बिकुमुल युस्र, अल्लाह तुम्हारे साथ आसानी चाहता है, सख्ती नहीं चाहता। वो चाहता है कि तुम इद्दत को, यानि रमज़ान के रोज़ों की जो मुद्दत है वो पूरी करो। वली तुकब्बिरुल्लाह अला मा हदाकुम, और अल्लाह ने जो हिदायत, जो तौफीक तुम्हें दी नेकियों की, उसके पर अल्लाह की किब्रियाई बयान करो। ये नहीं कि मैंने बहुत रोज़े रख लिए, नहीं, असल में रोज़े की तौफीक देने वाला अल्लाह है, तो किब्रियाई बड़ाई अल्लाह की बयान की जाएगी। किसी भी नेकी की तौफीक अगर मिलती है तो अपने आप को ये मत समझो कि हमने बहुत बड़ा काम किया, बल्कि अल्लाह का शुक्र अदा करो, अल्लाह की तकबीर बयान करो कि अल्लाह ने हमें तौफीक दी। और ये इशारा है नमाज ईद की तरफ, के रोज़ों की इद्दत पूरी होने के बाद नमाज ईद अदा की जाए, जिसमें ख़ास तौर से तकबीरात होती है, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, वल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, वलिल्लाहिल हम्द, अल्लाह की हमद, अल्लाह की किब्रियाई और उसकी तकबीर बयान की जाती है। वलअल्लकुम तशकुरून, और उसी का शुक्र करो, यानि दो रकात शुक्राने की अदा करो जो ईदगाह के पर अदा की जाती है। तो ये रोज़ों से मुतालिक एक अहम हिस्सा था जो आपके सामने बयान किया गया। अब रोज़ों से जुड़ा हुआ कुछ अहम बात और अहम हिस्सा और भी है जो अगली दो आयात के अंदर बयान किया गया है, जिसमें ख़ास तौर से कुरान मजीद बयान करता है दुआ का, दुआ और रमज़ानुल मुबारक के रोज़ों का बहुत गहरा ताल्लुक़ है। इसीलिए कुरान ने अलग से एक आयत में
सवाल जो बंदे कर रहे हैं अल्लाह से, अल्लाह के बारे में कि अल्लाह के ताल्लुक से सवाल हो रहा है, तो अल्लाह कह रहा है कह दो मेरे बंदों से मैं तुम्हारे बिल्कुल करीब हूँ, तुम्हारी दुआ सुनता हूँ, तुम्हारी दुआओं का जवाब देता हूँ। ये इंतहाई अहम हिस्सा है जो इंशाल्लाह आइंदा के दर्स में तफसील के साथ बयान किया जाएगा। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि रोज़े जैसी इबादत जो कि सिर्फ रमज़ान मुबारक में नहीं है बल्कि आम दिनों में भी है, जैसा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर जुमेरात को रोज़ा रखा करते थे, हर पीर को रोज़ा रखा करते थे, पीर के रोज़ों के ताल्लुक से, जुमेरात के रोज़ों के ताल्लुक से पूछा गया तो कहा कि इन दिनों में आमाल अल्लाह के यहाँ पर पेश होते हैं और मैं चाहता हूँ कि मेरे अमल रोज़े की हालत में अल्लाह के यहाँ पर पेश हों। हर महीने के तीन रोज़े जिसे अय्याम 20 कहा जाता है, अलावासी नफल रोज़े जो होते हैं, सौम दाऊदी आ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया सबसे बेहतरीन रोज़ा, यानी एक दिन इफ्तार करना बगैर रोज़े के रहना, दूसरे दिन रोज़ा रखना, एक दिन गैप कर करके रोज़ा रखना, ये सौम दाऊदी है जो हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम रखा करते थे। आम दिनों में आप देखिए आशूरा का रोज़ा होता है, दो रोज़ा 9 और 10 तारीख का, अरफा का रोज़ा है, और बकरईद का चांद ईद उल अज़हा का चांद नज़र आने के बाद से 9 दिन का रोज़ा भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रखा करते थे। तो ये रोज़े अपनी जगह पर पूरे साल चलते रहते हैं, ये हमारी जिस्मानी सेहत के लिए भी मुफीद है, इबादत के लिए भी मुफीद है, और साथ ही साथ अल्लाह का जो डर तकवा होना चाहिए जिसके लिए सारी कामयाबी आखरत की रखी गई है, इन्ना लिल्मुत्तकीन मफाजा, के कामयाबी जो आखरत की होगी वो मुत्तकियों के लिए होगी, हम उस मकाम तक पहुँचते हैं रोज़ों के ज़रिए। तो अल्लाह तबारक व ताला हमें रमज़ानुल मुबारक के अलावा आम नफल रोज़ों का भी एहतमाम करने की तौफीक दे, और इसका जो असल मकसूद है मुत्तकी बनना, तकवा हासिल करना, हमें उस मकाम तक पहुँचने की तौफीक इनायत फरमा। आमीन व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।